बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास ये सिप्लाई जो है, ये ब्राइट लिखा हुआ है, पता नहीं क्या लिखा हुआ है इसमें। ये रिपेयर के लिए आई हुई है 30 एम्पेयर में। तो इसका मसला ये है कि पहले तो इसके जो है वो IGB डिश, ये मोसफेट ख़राब थी, तो मैंने जो है मोसफेट निकाल ली है। अभी देखें, ये जो है मोसफेट ख़राब है, ये वाली ख़राब है। तो उसके बाद दोबारा जो है वो दूसरी दो लगी होती हैं ना, तो एक देखें, ये एक ठीक है, एक ख़राब है। तो इसके देखते हैं कि और जो है ये इसका PMWAC जो है वो ठीक है या नहीं। तो ये इसकी पिन नंबर 6 है और पिन नंबर ये 7 जो है बिल्कुल शॉर्ट है ये। तो पिन नंबर 3 पे भी देख लेते हैं कि कोई ठीक है। तो पिन नंबर VCC वाली जो है वो शॉर्ट है, और पिन नंबर VCC वाली को लगाते हैं, और ये जो है ये AC 3843 जो है ये लगाते हैं और देखते हैं कि इसमें जो है ये ठीक है या नहीं है। तो दोबारा दूसरा लगा कर देखते हैं कि आया हमारी सप्लाई जो है वो ऑन होती है या नहीं। और मैं इसको जो है यहाँ से एक न्यू AC लगा लेता हूँ, ये वाली न्यू AC लगा लेता हूँ 3843। और इसके जो है स्विचिंग वगैरह चेक करेंगे कि आया स्विचिंग ठीक है या नहीं है। अभी दोबारा इसको चेक कर लेते हैं कि आया ये भी हमारा जो है AC ठीक है या नहीं है। तो माशाल्लाह ये जो है रीडिंग तो ठीक दे रहा है। और इसको जो है स्विच वगैरह लगाते हैं, ये इसका फ्यूज़ भी जला हुआ है, ये ठीक है। तो इसका फ्यूज़ भी जला हुआ है, तो इसकी जगह जो है ये फ्यूज़ नुमा बना के ही लगा देते हैं। और मैंने ये लगा लिया। अभी जो है इसको पावर देते हैं, और पावर देने के बाद देखते हैं कि हमारे जो है वो जो VCC वाले वोल्टेज बनते हैं या नहीं बनते। तो मैं इसको सप्लाई दे रहा हूँ, मुआवजा इसको दे रहा हूँ, और इसको चालू करके देखते हैं। सप्लाई देकर देखते हैं कि आया सप्लाई हमारी बन रही है या नहीं। और यहाँ पे जो है ना कुछ वोल्ट बनने चाहिए, तो 1 ठीक आ रहे हैं। और यहाँ पे पिन नंबर इस पे 8 वोल्ट बिल्कुल ओके हैं। तो ये जो है पिन नंबर 3 पे भी बस ठीक है वोल्टेज। तो इसको जो है हम LED की मदद से चेक करते हैं कि आया ये जो है ये ठीक है या नहीं है। तो वो ये वाली LED लगाते हैं इस पे, और देखते हैं कि हमारा ये तजर्बा कामयाब रहता है या नहीं। तो ये है इसका न्यूट्रल,
और ये बारीक पेन जो एक छोटी पेन होती है, एक बड़ी, तो ये जो बड़ी वाली होती है ये पॉजिटिव होती है। तो मैं इस पॉजिटिव को इस पे लगा रहा हूँ और अभी जो है इसको सप्लाई देते हैं और सप्लाई देने के बाद देखते हैं कि ये PMW हमारा काम कर रहा है या नहीं। तो मैं इसको सप्लाई दे रहा हूँ तो ये जल गई है, आप देखें। तो कैमरे में देखें कि ये किस तरह से जो है रिस्पांस दे रही है, आप देखें। तो ये जो है इसकी स्विचिंग हो रही है। वैसे देखने में तो ये स्टिल है, मैं देख रहा हूँ स्टिल है, मगर कैमरे में जो है ना वो अपनी असली हालत में है। आप देखें कि ये जो है ऐसे ऐसे फ्रीक्वेंसी करती है। और मीटर में जो है ना, मीटर में जो है ये बिल्कुल स्टिल बताएगी। देखें, मीटर भी स्टिल बताएगा कि ये जो है स्टिल है, इसमें जो है किसी किस्म का जो है कोई भी फ्लक्चुएशन नहीं है। ठीक है, तो ये 8 पॉइंट पे चली गई है। तो इसमें जो है ना कुछ भी नहीं, कोई रिस्पांस भी नहीं आ रहा। तो आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ कि आप जो है ये देखें कैमरा में, तो ये जो है बिल्कुल स्विचिंग करा रही है और ये AC स्विचिंग है। और मैं उल्टा लगा कर भी देखता हूँ कि ये स्विचिंग AC है या DC है। तो अभी जो है वो जब बिजली कम हो रही है तो ये देखने में भी पता चल रहा है कि ये जो है अभी अप डाउन हो रही है। तो मैं इसको जो है बिल्कुल, और इसको जो है उल्टा लगाते हैं। उल्टा लगाने के बाद जो है देखते हैं कि हमारे AC वोल्टेज आते हैं या DC आते हैं, क्योंकि जो भी है मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो देखते हैं कि ये जो है AC में काम करती है या DC में काम करती है। DC होगा तो उल्टी नहीं जलेगी, अगर AC होगा तो जलेगी। तो देखते हैं। तो ये जो है DC पल्स आते हैं, आप देख लें इसमें जो है DC पल्स आ रहे हैं। तो AC नहीं है, ये DC पल्स हैं। तो इसको जो है अभी सीधा लगा कर भी चेक कर लेते हैं। मैं इसको डिस्चार्ज करता हूँ तो सीधा लगा कर भी चेक कर लेते हैं। ये देखें, ये यहाँ पे आ गई और ये यहाँ पे चली गई। तो ये जो है अगर AC होती तो ये उल्टी सीधी जलती, मगर नहीं, ये DC आ रही है। इसकी जो है फ्रीक्वेंसी वो DC आ रही है। तो देखें, ये जो है मैंने जब सीधी लगाई तो ये जो है अपनी असली हालत में आ गई और कैमरे में बता रही है कि ये जो है फ्रीक्वेंसी बन रही है। देखें, तो ऐसे इसकी फ्रीक्वेंसी बनती है और ये स्विचिंग कराती है। आप देख लें कि मैं आपको जो क्लोज करके भी दिखा देता हूँ, ज़रा जूम करके भी दिखा देता हूँ कि आप देखें। तो ये जो है ऐसी धमाके दे रही है। और मैं लाइट को ऑफ करता हूँ तो देखें, ये इसी तरह से स्विचिंग करा रही है, आप देख लें। तो मैं जो है दोबारा इसको जूम हटाता हूँ। तो ये स्विचिंग कराने का जो है तरीक़ाकार है, आप देख लें कि ऐसे स्विचिंग करा रही है। तो मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए इसको स्विचिंग कराया कि ये कैसे स्विच करती है या नहीं करती। तो अभी जो मैं इसको डिस्चार्ज कर रहा हूँ और इसके मोस्फेट लगाने के बाद जो है चेक करेंगे कि आया हमारे जो है मोस्फेट वो अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं। तो मैं आपको एक और भी बात बता दूं कि ये जो इसका हीट सिंक लगा हुआ है ना, ये वाला कहीं पे भी कनेक्ट नहीं है। तो अक्सर दोस्त जो है ना ये प्रोटेक्शन पेपर लगा देते हैं इसमें। तो ये प्रोटेक्शन पेपर
क्या करता है कि इसको जो है ना अच्छे तरीके से ठंड नहीं दे रहा होता, क्योंकि ये बीच में लगा, तो इसको जो है ना ऐसे ही लगा देना चाहिए, क्योंकि ये कहीं पे शॉर्ट वोट तो होता नहीं है। और जो जहाँ पे ये शॉर्ट होता है तो वहाँ पे इसको जो है उन्होंने जो है वो वहाँ पे लाइन वगैरह भी नहीं दी हुई और कुछ नहीं दिया हुआ, तो ये इसको तो प्रोटेक्शन पेपर लगाना ही नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। तो मैं तो इसका प्रोटेक्शन पेपर नहीं लगा रहा। और इसको जो है मैं ऐसे ही लगा दूंगा, क्योंकि ये जो है ये इसको ठंडक अच्छे तरीके से मिलती रहेगी। तो मैं इसका प्रोटेक्शन पेपर नहीं लगा रहा। और दूसरी तरफ से भी आपको दिखाता हूँ कि प्रोटेक्शन पेपर लगाना चाहिए या नहीं। तो मैंने जो है वो दोनों मॉस्फेट लगा लिए। अभी जो है मॉस्फेट को दोबारा ही चेक कर लेता हूँ ऐसे, क्योंकि ये मॉस्फेट जो है न्यू तो होते नहीं हैं, तो ये ठीक है। तो इनको जो है मैं अभी सोल्ड करता हूँ, और सोल्ड करने के बाद जो है इसको सप्लाई देंगे, सप्लाई दे के भी चेक करेंगे कि आया कितने वोल्ट कहाँ पे आ रहे हैं। मैंने जो है इसको बिल्कुल ओके कर लिया है, अभी सारा सामान लगा दिया है। अभी देखते हैं कि हमारे वोल्टेज बनते हैं या नहीं बनते। और लोड पे भी स्विचिंग वोल्टेज देखेंगे कि हमारे स्विचिंग वोल्ट कैसे काम करते हैं, और बगैर लोड के भी देखेंगे। तो अभी जो है मैं आपको इसके हाई वोल्ट तो बन ही नहीं रहेगी। हाँ, एक तार टूट गई है तो इसीलिए, तो ये वाली तार जो है यहाँ से टूट गई है, तो वोल्टेज नहीं बन रहे थे। तो अभी जो है मैं तार लगाता हूँ। ये देखें, ये वाली तार यहाँ से टूटी है, तो मैं यहाँ पे इसको तार को, क्योंकि इसको इधर उधर करना पड़ता है ना, टांके तो ऐसे लगे होते हैं ना आरजी तौर, तो टूट ही जाते हैं, क्योंकि इस सर्किट को उल्टा सीधा करने में ना इन पे जो है प्रेशर पड़ता है, तो ये टूट जाते हैं। तो अभी जो है मैं इसको स्विच लगाता हूँ, और स्विच लगाने के बाद जो है देखते हैं कि हमारे वोल्टेज बने या नहीं बने। तो यहाँ पे पहले तो हाई वोल्टेज चेक कर लेते, 333 वोल्ट आ गए। और यहाँ पे जो है यहाँ पे 10 वोल्ट भी आ सकते हैं, तो 10 वोल्ट बन गए, ओके हैं। और यहाँ पे जो है अभी लोड नहीं है, तो कुछ वोल्ट 1.00 है। और यहाँ पे देखते हैं कि हमारे वोल्टेज बने, हाँ 13 वोल्ट बन गए हैं। और तो हमारा सर्किट जो है किसी हद तक मुकम्मल हो गया। अभी देखते हैं और भी इसके वोल्टेज चेक करते हैं। और आपको मैं एक फंक्शन और दिखाता हूँ कि ये मैंने स्विच लगाया इसका, और आप देखिएगा कि कितने वोल्टेज बन रहे हैं। यहाँ पे देखें हॉट वोल्टेज हैं 333 बन रहे हैं, और यहाँ पे जो है ना 8 वोल्ट 10 वोल्ट ओके हैं, ठीक है। और स्विचिंग में 0 हो गया। और यहाँ पे डीसी में चेक करते हैं कि आया कितने हैं, तो 1 वोल्ट है, देखें 1 वोल्ट है, वो भी आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है। तो ये क्या वजह हो सकती है, मैं आपको दिखाता हूँ, वो भी दिखाऊंगा कि मैंने इसको
क्योंकि एक चीज़ जो होती है ना, ये मैंने इसकी पिन नंबर 2 जो है निकाल ली थी, पिन नंबर 3 निकाल ली थी। ये 1 2 3 4 5 6, हाँ, तो पिन नंबर 2 जो है मैंने वो ये ऐसे ही ऊपर कर ली थी। अभी जो है और पिन नंबर 3 को ही ओपन कर देते हैं, देखते हैं कि पिन नंबर 3 जो है ये क्या करती है। तो मैं पिन नंबर 3 को ओपन कर दिया है, अभी मैं इसको बेस में लगा रहा हूँ। तो सही नहीं लगा तो मैं दोबारा निकाल कर लगा लेता हूँ, क्योंकि ये देखें ये सही नहीं लगा। तो ये पिन टूट गई है, दूसरा लगा लेते हैं, कोई मसला नहीं है इसका, दूसरा ऐसे ही लगा लेते हैं। तो ये इसकी पिन टूट गई है तो बना लूँगा मैं। तो अभी तो इसके ऊपर तजर्बा कर रहे हैं ना, तो मैं जो है एक उस एसी और लगा लेता हूँ। मेरे पास न्यू एसी पड़ी हुई हैं, बहुत सारी हैं। तो मैं जो है अभी इसकी पिन नंबर जो है ये 3 ही ओपन कर देता हूँ। 3 ओपन करने से क्या हो, जो कुछ भी होगा वो आपके सामने होगा। तो देखें मैंने पिन नंबर 3 को जो है एक साइड पे कर लिया, देखें ये कर लिया। तो अभी जो है इसको लगाते हैं, क्योंकि अक्सर जो है ना इसमें मसला आ जाता है कभी कभार। तो ये तो पता चले ना कि इसकी पिन नंबर 3 या 2 में कौन सा मसला आ सकता है या कौन सा नहीं आ सकता। तो मैंने इसकी पिन नंबर 3 जो है वो अलहदा कर ली है और इसको स्विच लगा कर देखते हैं। और इसके जो है वो हॉट वोल्ट चेक करते हैं कि हमारे बन रहे हैं या नहीं। तो ये तो बन रहे हैं। और यहाँ पे कितने हैं, तो यहाँ पे 8 वोल्ट हैं। और यहाँ पे देखते हैं पिन नंबर पे, और यहाँ पे देखते हैं कि हमारे वोल्टेज जो हैं वो आए कि नहीं। तो पिन नंबर 6 ऊपर, पिन नंबर 3 ऊपर करने से भी हमारे वोल्टेज जो हैं वो नहीं बनते देखने से। तो ये जो है मुकम्मल, मैं इसको अभी मुकम्मल करता हूँ और इसको जो है दोबारा सेट करके लगाते हैं, सारी पिनें लगा देते हैं। तो अगर इसकी एक पिन भी ओपन हो तो आप ये समझ लें कि वोल्टेज नहीं बनेंगे। तो अभी जो है मैं इसको अच्छे तरीके से लगा दिया है। अभी देखते हैं कि हमारे चार्जर ने काम करना शुरू कर दिया कि नहीं। और तो हमारा चार्जर जो है मेरे को लगता है कि मुकम्मल हो गया है। आप देखें तो 13 वोल्ट आ गए और इसके जो है यहाँ पे 13 वोल्ट बाकी हैं। तो माशाल्लाह ये अच्छे तरीके से रिपेयर हो गई है। और इसको जो है स्विचिंग मैंने आपको दिखाई थी कि कहा था कि स्विचिंग मैं आपको दिखाऊंगा कि ये जो है स्विचिंग बल्ब लगाने पे जो है ये कितने एम्पेयर लेती है और कितने नहीं लेती। तो मैं जो है यहाँ पे इसको लगा देता हूँ और यहाँ पे जो है इसको स्विच करता हूँ। तो मैं अपने बेटे को कहता हूँ कि यहाँ से पकड़ के रखो और यहाँ पे लगा देना। इसको निकाल लो अभी, हाँ दूसरे हाथ में पकड़ो, इसको निकालो ना, हाँ निकाल लो।
हाँ, उसको छोड़ो, इसको पकड़ कर ऐसे करना, ठीक है ना, ऐसे इसको जलाना बल्ब। मैं जब कहूँ तो जलाना, ठीक है। अभी देखें स्विचिंग ये 0.006 है। आपने गौर करना है कि कितनी ये यहाँ पे तो ये 6 है, अभी लगाएं बेटा, तो देखें ये जो है 9 पॉइंट पे चली गई, ठीक है, 1 वोल्ट पे आ गई। अभी निकालो इसको, तो ये देखें दोबारा। तो इसका मतलब ये है कि जब स्विचिंग होती है तो ये जो मॉसफेट है इसके गेट पे जो है ना वोल्टेज बढ़ते हैं। दोबारा लगाओ, हाँ, तो देखें ये दोबारा बढ़ गए, तो 1 वोल्ट पे चला जाएगा, देखें 1 वोल्ट पे चला जाएगा। तो आपने बेटा ये वाली तार लगा देनी है, उसको छोड़ो, ठीक है। मैं ये लगा दूँ, हाँ, तो ये वाली तार लगाओ, लगा कर देखो चलता है या नहीं। हाँ, तो अभी जो है, अभी इसको निकालो। अभी जो है मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि ये जो है 13 पॉइंट, अभी लगाओ इसको, अभी जो है ज़्यादा लोड दे दिया, तो 1.5 आ गए और पीछे से भी बल्ब जल गया। अभी बेटा इसको निकाल लो। अभी जो है मैं इसको डायरेक्ट करता हूँ 220 पे, पहले सीरीज़ चल रहा था, तो अभी देखें कि 11 पॉइंट कुछ पे है, तो अभी लगाओ बेटा, तो ये देखें 1.2 पे चली गई और लोड जो है बढ़ गया। तो ये वाली तार भी लगा दो, ये दोनों, 1 मिनट, अभी जो है देखें, तो अभी लोड इसका ज़्यादा बढ़ा रहा हूँ, तो देखें ये 2 वोल्ट पे चली गई। तो ऐसे है इसका यानी कि ये जो है जैसे ही फीडबैक इसको मिलती है कि पीछे से वोल्टेज ज़्यादा मिल रहे हैं, तो ये जो है एम्पेयर भी बढ़ाना शुरू कर देती है, ये बेस वोल्टेज के जो हैं। तो इसका मकसद ये है कि जब भी हम इस पे लोड डालते हैं तो इसके जो है वो गेट के वोल्टेज बढ़ जाते हैं। और तो इसका मकसद ये है कि जब भी हम इस पे लोड लगाते हैं तो इस BMW AC पे भी दबाव पड़ता है। तो आज जो है बिल्कुल इसको अच्छे तरीके से मैंने आपको स्विचिंग के वोल्टेज भी दिखाए कि स्विचिंग के वोल्टेज कैसे काम करते हैं। तो शायद आपको किसी उस्ताद ने भी ऐसा नहीं दिखाया हो कि ऐसे भी ये स्विचिंग होती है, क्योंकि अक्सर जो है घुमा फिरा के फिर दूसरी बात पे लगा कर, तो वो जो है ऐसे नहीं दिखाते कि ये जो है ये स्विचिंग ऐसे होती है, ये ऐसे नहीं होती। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब, मेरे अगर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।